रात को बाइक और स्कूटी लेकर ऑफ रोडिंग करने के लिए निकले थे, पर हमें क्या पता था कि आगे का सीन अलग होने वाला है। भाई मैं और मेरी पूरी पार्टी निकल पड़ती है रात की ऑफ रोडिंग करने के लिए, लेकिन जैसे जैसे रात बढ़ती जा रही थी वैसे वैसे रास्ता भी खतरनाक होता जा रहा था। एक जगह बाइक तो पर ऐसी फंसी कि उसे धक्का मारकर बाहर निकाला। आगे का रास्ता तो बिल्कुल भी आसान नहीं था क्योंकि पूरा मिट्टी से भरा हुआ था, पर जैसे तैसे वहाँ से निकल कर और अपने झंडे को सल्यूट कर हम जाते हैं मम्माई के घर। फिर वहाँ से दर्शन वगैरह कर और पानी पीकर हम निकल पड़ते हैं हमारे घर की ओर। पर तुम लोग भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसी और तगड़े तगड़े ब्लॉग देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। जय अब्बा की।